विचार और सुखी जीवन चैनल पर आपका हार्दिक स्वागत है। आज की इस वीडियो में खांसी को खत्म करने के कुछ बेहतरीन नुस्खे हम आपके लिए लेकर आए हैं। खांसी एक ऐसी कॉमन समस्या है जो किसी को भी और कभी भी किसी भी समय में हो सकती है। दोस्तों, खांसी किसी वायरल इन्फेक्शन, सर्दी जुकाम या फिर जो ज्यादा स्मोकिंग करते हैं, धूम्रपान करते हैं, उनको कभी भी किसी भी वक्त हो सकती है। दोस्तों, कफ के मुख्य लक्षण है गले में खराश होना, बलगम होना, सीने में दर्द होना और छाती में जकड़न जैसी होना। उन सबको, इन सभी तरह की खांसियों को खत्म करने के लिए कुछ घरेलू नुस्खे हम आपके लिए लेकर आए हैं आज। दोस्तों, ये जो आप देख रहे हैं ये हल्दी है। हल्दी खांसी को दूर करने की सबसे उत्तम और सबसे कारगर दवा मानी जाती है। हल्दी का इस्तेमाल सदियों से बहुत सारी बीमारियों में और बहुत सारी दवाओं में इसका इस्तेमाल होता चला आ रहा है। आज जो हम आपको 3 नुस्खे बताने जा रहे हैं, उसमें हल्दी के इस्तेमाल से 3 नुस्खे बनाने सिखाएंगे हम आपको, और उनको कैसे इस्तेमाल करना है, कैसे बनाना है, वो सब बताएंगे, जिनके इस्तेमाल से आप किसी भी तरह की खांसी से बहुत आसानी से छुटकारा पा सकते हैं। दोस्तों, इसके लिए आप आधा कप पानी लें और उसको उबाल लें। उसके अंदर फिर आधा चम्मच हल्दी का पाउडर मिलाएं और आधा चम्मच काली मिर्च का पाउडर मिला लें। अब आप इसमें 2 चुटकी दालचीनी का पाउडर भी मिला लें। ठीक है, इसको मिलाने के बाद इसे 2-3 मिनट के लिए फिर से उबालें। उबालने के बाद फिर इसको स्टोव से नीचे उतार लें और जब ये हल्का गुनगुना गर्म रह जाए तब इसमें आप 1 चम्मच शहद इसमें मिलाकर अच्छे से मिक्स कर लें। मिक्स करने के बाद इसको चाय की तरह आप सुबह से शाम तक 2 बार पिएं। एक बार सुबह पी सकते हैं और एक बार रात को पी सकते हैं। पहला नुस्खा लेते के साथ ही आपको खांसी में फर्क नजर आने लगेगा और 2 से 3 दिन के इस्तेमाल से आप खांसी से पूरी तरह से निजात पा जाएंगे, छुटकारा पा जाएंगे। दूसरा उपाय, हल्दी की आप हर्बल चाय बनाकर भी पी सकते हैं। इसका तरीका यह है कि आप 1 कप पानी लें और उसमें आधा चम्मच हल्दी का पाउडर और आधा चम्मच अजवाइन का पाउडर मिला लें और उसको धीमी आंच पर गर्म करें। पानी जब उबलते उबलते आधा कप रह जाए तब उसको उतार लें। उतारने के बाद उसको भी जब हल्का गुनगुना गर्म रह जाए, तेज गर्म में नहीं मिलाना है, जब हल्का गुनगुना रह जाए तब उसमें आप 1 चम्मच शहद मिला लें और शहद मिलाने के बाद उसको अच्छे से मिक्स कर लें और उसको फिर चाय की तरह आप पिएं। सुबह से शाम तक इसको भी कम से कम 2 बार लें। 1 कप सुबह, 1 बार सुबह और 1 बार शाम को। 2 दिन के इस्तेमाल से, मैक्सिमम 2 या से 3 दिन तक के इस्तेमाल से आपको खांसी में पूरी तरह से राहत मिल जाएगी और खांसी जड़ से खत्म हो जाएगी। पहला खुराक लेते ही आपको इसमें फर्क पड़ने लगेगा। तीसरा उपाय यह है कि आप बिना पिसी हुई यानी साबुत हल्दी लें और उस हल्दी को तवे पर या फिर डायरेक्ट आंच के ऊपर भून लें और भूनने के बाद उसको कूट पीस कर पाउडर बना लें। पाउडर बनाने के बाद आधा चम्मच हल्दी लें और उसमें आधा चम्मच पानी और 1 चम्मच शहद उसमें मिलाएं और एक गाढ़ा सा पेस्ट बनाकर उसको आप सुबह 1 बार खाएं और शाम को 1 बार खाएं। 2 बार खाना है। 2 से 3 दिन के इस्तेमाल से आपकी खांसी हमेशा के लिए जड़ से खत्म हो जाएगी। दोस्तों, ये जो 3 उपाय हमने आपको बताए हैं, तीनों में से जो भी उपाय आपको सही लगे, जिसको भी उपाय को आप आसानी से बना सकते हैं, उसको बनाएं और इसको खांसी को जड़ से मिटाने का एक ये बहुत ही गजब का नुस्खा है। ये पूरी तरह से सेफ है, आयुर्वेदिक है, इसलिए आप इसको खांसी खत्म होने तक 2 से 3 दिन तक आप लेंगे तो खांसी आपकी जड़ से जाती रहेगी और पूरी तरह से आपको आराम मिल जाएगा और पूरी तरह से आप स्वस्थ हो जाएंगे। दोस्तों, आज के लिए सिर्फ इतना ही। हमारा ये वीडियो, हमारे नुस्खे आपको अच्छे लगे हों तो इस चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें और दूसरे लोगों के साथ भी शेयर करें। हम जल्दी फिर लौटेंगे कुछ नए मर्ज और उनके आसान से उपायों के साथ। तब तक आप हंसते रहें, मुस्कुराते रहें और अपना ख्याल रखें।